हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर उमेश रगटाटे। दोस्तों, ठंड का सीजन शुरू हो चुका है और छींकों की प्रॉब्लम भी बहुत ज्यादा बढ़ रही है। छींके मतलब स्नीजिंग। इसके काफी पेशेंट आते हैं। ठंड के कारण उन्हें छींके बहुत ज्यादा आती है और कई बार ऐसा होता है कि एक बार छींके आना शुरू हो जाए तो जल्दी बंद भी नहीं होती है। तो आज इसी पे चर्चा करते हैं कि ये छींके क्यों आती है, इसके कारण क्या है, लक्षण क्या है। और मैं आज आपको कुछ ऐसी होम रेमेडीज भी बताऊंगा जिससे आप इन छींकों का इलाज घर में ही कर सकते हो। तो सबसे पहले जानते हैं कि छींके क्यों आती है। इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी। कई चीजों से एलर्जी हो सकती है। तो उस कारण से क्या होता है कि जो नाक की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसमें सूजन आ जाती है। उस कारण से हमें छींके आने लग जाती है। तो सबसे पहले जानते हैं कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन क्या होता है। बैक्टीरिया जैसे कि स्ट्रेप्टोकोकस है, इसका इन्फेक्शन अगर हो जाए तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। वायरल इन्फेक्शन, राइनो वायरस है, उस कारण से भी उसका इन्फेक्शन हो जाए तो भी हमें ये प्रॉब्लम हो सकती है। एलर्जी, एलर्जी के कई कारण होते हैं, जैसे कि पोलन ग्रेन से एलर्जी, मतलब जैसे फूलों के जो परागकण होते हैं वो जब हमारे सांस के माध्यम से अंदर जाते हैं तो उससे भी एलर्जी हो जाती है। धूल से एलर्जी, धूल से कई लोगों को एलर्जी होती है। पॉल्यूशन से एलर्जी होती है। कुछ लोग जो स्मोकिंग करते हैं, धूम्रपान ज्यादा करते हैं, उन्हें भी ये प्रॉब्लम देखी जाती है। कुछ लोगों को खट्टी चीजें खाने से भी एलर्जी होती है, कुछ लोगों को ठंडी चीजें खाने से एलर्जी हो जाती है। तो एलर्जी के कई कारण होते हैं। कुछ लोगों को सीजनल एलर्जी होती है, मतलब जब मौसम जब चेंज हो जाता है, ठंडे से गर्म की तरफ जाता है या फिर गर्म से ठंडे की तरफ जाता है, तो ये जो जॉइंट मौसम होता है ना, इससे भी कई लोगों को प्रॉब्लम होती है। तो ये सब कारण होते हैं एलर्जी के। तो इससे फिर क्या होता है, छींके बहुत ज्यादा आती है। कुछ लोगों को लगातार छींके आती है, इतनी ज्यादा छींके आती है कि जल्दी शांति नहीं होती है। और फिर क्या होता है कि नाक से पानी बहना, गले में खराश हो जाना, नाक बंद हो जाती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। और उस कारण से फिर सर्दी जुकाम हो जाता है, सिर में भारीपन, सिर दर्द, कई लोगों को बुखार भी आ जाती है। तो ये सब चीजें होती है दोस्तों इससे। तो अब जानते हैं कि स्नीजिंग का, छींके आने का इलाज हम क्या कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, 1 कप दूध लेना है, उसमें थोड़ी सी हल्दी डालना है, अदरक डालना है थोड़ा सा, और तुलसी के 2-4 पत्ते डालना है। इसे गर्म करना है और उसे जब आधा कप जब रह जाए तो उसे फिर पी लेना है। ऐसा आपको सुबह शाम करना है। आप देखोगे दोस्तों, 2 ही दिन में जो आपकी ये जो प्रॉब्लम है ना, छींके आने की और जो सर्दी जुकाम की, ये पूरी तरह से खत्म हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। दूसरा उपाय आप ये भी कर सकते हो कि आपको यूकेलिप्टिस ऑयल की भाप लेना है। अब यूकेलिप्टिस ऑयल कहाँ से मिलेगा, एक कैप्सूल आता है कैरमॉल प्लस। तो आपको करना क्या होता है, ये कैप्सूल लीजिए, 1-2 कैप्सूल लीजिए, 1 कटोरी पानी लीजिए और उसे उबालिए। उसमें 1 से 2 कैप्सूल उसे काट के उसका जो लिक्विड है वो डाल दीजिए और फिर चादर या टॉवेल ओढ़ के उसकी भाप लीजिए। ऐसा आपको सुबह शाम करना है। ये भी नुस्खा बहुत ज्यादा कारगर है दोस्तों। यूकेलिप्टस ऑयल क्या करता है, जो अंदर की जो एलर्जी के जो पदार्थ है उसे नष्ट कर देता है और जो अंदर जो सूजन आई है उसे भी ये ठीक कर देता है। तो ऐसा सुबह शाम इसकी भाप लेने से 2 ही दिन में जो ये आपकी जो एलर्जी की जो प्रॉब्लम है ये पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। और जो छींके आ रही है, वो प्रॉब्लम, सर्दी जुकाम, ये सब प्रॉब्लम 2 ही दिन में खत्म कर देगा। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा जरूर बताइए। अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू वेरी मच।